बोट का मास्टर बड्स होने वाला है। पहले इसके रेट सुन लो, रेट होने वाले है इसके मात्र 399 रुपए। आज आपके लिए फिर से बड्स में न्यू वैरायटी लेके आ गया हूँ, जिसका साउंड तो शानदार है ही सही, और इसका बैटरी पिकअप और भी अच्छा होने वाला है। इस टाइप से बोट के बड्स होने वाले हैं। आप डिजाइन चेक करो इसकी, कान में लगाने में भी कंफर्टेबल रहेंगे और बैटरी पिकअप और साउंड इसका काफी अच्छा होने वाला है। तो जल्दी साउंड रोबल में विजिट कीजिए। हमारा पता है घोड़ा बच्चा मंदिर के सामने वाली गली मेट्रो सिटी। 399 रुपए में काफी अच्छा बड्स होने वाला है। तो अपनी आईडी को फॉलो कीजिए और जल्दी साउंड रोबल में विजिट कीजिए।